नमस्ते। आज हम यूनिट 1 के राइटिंग सेक्शन के क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे। A new revised volume of Isaac Asimov's short stories has just been released. Order 1 set. Write a letter to the publisher. Minfame Private Limited, 1632, Asaf Ali Road, New Delhi, requesting that a set be sent to you by value payable post VPP and giving your address. Your letter will have the following parts. यानी आइजैक असिमोव की छोटी कहानियों का एक नया रिवाइज्ड वॉल्यूम अभी रिलीज हुआ है। एक सेट ऑर्डर करें। पब्लिशर माइंडफेम प्राइवेट लिमिटेड, 1632 आशफ अली रोड, नई दिल्ली को एक लेटर लिखें जिसमें रिक्वेस्ट करें कि एक सेट आपको वॉल्यूम पेएबल पोस्ट VPP से भेजा जाए और अपना पता दें। आपके लेटर में ये हिस्से होंगे। फर्स्ट, एड्रेसेस ऑफ द सेंडर एंड रिसीवर, यानी कि भेजने वाले और पाने वाले के पते। सेकंड, द सैल्यूटेशन, यानी कि सलाम। थर्ड, द बॉडी ऑफ द लेटर, लेटर का मुख्य हिस्सा। एंड फोर्थ, द क्लोजिंग फ्रेजेस एंड सिग्नेचर, यानी कि आखिरी शब्द और सिग्नेचर। ओके, योर लेटर माइट लुक लाइक दिस, यानी कि आपका लेटर ऐसा दिख सकता है जैसे कि आप इमेज में देख सकते हैं। ओके, that the language of a formal letter is different from the colloquial style of personal letters. For example, contracted forms such as I have or can't are not used. याद रखें कि फॉर्मल लेटर की भाषा पर्सनल लेटर की आम बोलचाल के स्टाइल से अलग होती है। उदाहरण के लिए आई हैव या कांट जैसे शॉर्ट फॉर्म इस्तेमाल नहीं किए जाते। ओके, अब हम अपना लेटर देखते हैं। फर्स्ट आएगा एड्रेस, हाउस नंबर 12 सेक्टर 5 नोएडा उत्तर प्रदेश, डेट 11/3/2026। द पब्लिशर माइंडफेम प्राइवेट लिमिटेड, 1632 आसफ अली रोड, न्यू दिल्ली। डियर सर मैडम, I have recently learned about the release of a new revised volume of Isaac Asimov's short stories. I would like to order one set of these books for my personal library. Please send to me by value payable post at the address mentioned above. I would appreciate it if you could ensure that the books are securely packaged to avoid any damage during transit. Yours sincerely, Divya. And last में your signature. Okay? अब हम इसे हिंदी में देख लेते हैं। हाउस नंबर 12 सेक्टर 5 नोएडा उत्तर प्रदेश, डेट 11/3/2026। पब्लिशर माइंडफेम प्राइवेट लिमिटेड, 1632 आसफ अली रोड, न्यू दिल्ली। प्रिय सर मैडम, मुझे हाल ही में आइजैक असिमोव की छोटी कहानियों का एक नया रिवाइज्ड वॉल्यूम रिलीज होने के बारे में पता चला है। मैं अपनी पर्सनल लाइब्रेरी के लिए इन किताबों का एक सेट ऑर्डर करना चाहती हूँ। कृपया यह सेट मुझे ऊपर दिए गए पते पर वैल्यू पेएबल पोस्ट से भेजें। अगर आप यह पक्का कर सके कि किताबें ट्रांजिट के दौरान किसी भी नुकसान से बचने के लिए सुरक्षित रूप से पैक की गई है तो मैं आभारी रहूंगी। भवदीय क्या आएगा, दिव्या, लास्ट में सिग्नेचर, जैसे कि आप इंग्लिश वाले में देख सकते हैं। ओके।